Okay, very good morning everyone. In the previous class, I have already started this chapter, Getting to Know the Plants. This is a very interesting chapter in a way that you observe many types of plants in and around your house. Okay, some of you might be having small pots, plants, saplings planted in your house, and around your house there are many plants. So this chapter you will get to know better if you will have a plant. If you have a better observation. Okay. So in the last class we have discussed this table in which we have categorized the plants in three categories: herbs, shrubs, and trees. Okay, based on the features of that plant, we have categorized the plants in three categories. We have taken three plants. Tomato, of which the height of that tomato plant should be shorter than our height, and we have taken another plant, mango tree, which is very tall from our height, and the third plant which we have taken was somewhat about our height. So we have studied these three plants, and based on their features or you can say characteristics, we have categorized them into herbs, shrubs, and trees. Okay, that is the table we have already discussed with example. Now we are going to study more about it. Take care that stem does not break. Huge, hug the tall trees. Okay. We also seem to notice from where the branches grow some plants close to the ground or higher up in the ground. Based on these characters, most plants can be classified into three: herbs, shrubs, and trees. So this we have already studied. This is your herb. Okay, this is your herb. It is shorter than our height. Its stem is green in color. It is very tender. It can break easily. Okay. Also, and this is a shrub. The height of the shrub is somewhat about our height. It has branches close to its stem. Okay, and the stem is not very thick, not very tender. You can say it is very not very thick also and not very tender. जो इसका stem होता है वो बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं होता, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होता. तो this is shrub and this you can clearly see that this is tree. ठीक है, ये tree है. इसकी stem इतनी thick होती, इतनी strong होती, some that हम लोग कभी-कभी जो trees होती हैं उनकी stems पे, उनकी branches पे we put the झूला on their branches. हम उसपे झूला झूल सकते हैं. We can play on the tree also. We can hug the tree also. ठीक है. So there was a movement, chipko movement, where people used to hug the tree and they used to hold the tree very tightly so that the tree cannot be cut. Okay, some people used to cut the trees, and the people, those who were protecting the trees, they simply hug the tree, hold the tree very tightly so that it cannot be cut. So that was a chipko movement. Okay, so the stem of the tree is so strong that we can use it as on for playing also and for other purposes also. Okay, so this is tree, this is herbs, and this is shrub. Okay. Okay. Now, plants with green and tender stems are called as herbs. They are usually short and may not have many branches. This we have studied already. So, plants with green stems. Green and tender stems are called as herbs. The word tender means soft. Okay. So the word tender means soft. The herbs have very tender, very soft stems. Now, some plants develop branches near the base of the stems. The stem is hard but not very thick. Such plants are called as shrubs. कुछ प्लांट्स ऐसे हैं तो जिनकी ब्रांचेस होती है स्टेम के बेस के नियर होते हैं. ठीक है, सपोज ये हमारा स्टेम है, जो ब्रांचेस है वो यहीं से निकलना शुरू हो जाएंगे. ठीक है, इसी को कहते हैं दैट ब्रांचेस आर नियर द स्टेम. और ट्री में क्या होता है, ट्री में वी हैव ट्री लाइक दिस और ब्रांचेस यहाँ यहाँ पे निकलनी शुरू होती है. तो ब्रांचेस जो होती है वो स्टेम से इट इज वेरी फार अवे फ्रॉम द स्टेम. यहाँ पर जो ब्रांचेस है इट इज वेरी क्लोज टू द स्टेम एंड इन दिस पार्ट द ब्रांचेस आर वेरी far away from this stem. So this is tree, this is shrub, and इससे पहले जो हमने पढ़ा था that was herb. So we have studied herbs, shrubs, and
ट्रीज, ठीक है. सम प्लांट्स आर वेरी टॉल एंड हैव हार्ड एंड थिक स्टेम्स. कुछ प्लांट्स में दे आर वेरी स्ट्रांग एंड देयर हार्ड स्टेम्स, दे आर कॉल्ड एज ट्रीज. Based on the above characteristics, can you now classify the plants listed by you and complete column 4 in the table? ठीक है, आपको आपने जो observe किया है, observation was based on their height, observation was based on the thickness, tenderness, greenness of their stem, and तीसरी observation was based on the branches. इस observation के हिसाब से you have to classify them into herb, shrubs and tree. ठीक है, दिस वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड इन अ प्रीवियस क्लास. नाउ देयर इज अनदर कैटेगरी ऑफ ट्रीज. पहली वंडर्स दैट व्हाट काइंड ऑफ दिस स्टेम द मनी प्लांट, बीन स्टॉक, गॉड प्लांट एंड ग्रेप वाइंस हैव. डू ऑब्जर्व सम ऑफ देम प्लांट्स, हाउ दे आर डिफरेंट फ्रॉम द हर्ब एंड शर्ब एंड ट्री. व्हाई डू यू थिंक सम ऑफ देम नीड सपोज टू क्लाइम अप. ठीक है, ये तो कैटेगरीज थी जिसमें हमने हर्ब्स को देखा, शर्ब्स को देखा एंड प्लांट्स को देखा. ठीक है, बट in our surrounding there are certain plants. For example, we have money plant. ठीक है, beanstalk is a vegetable. God plant मतलब लौकी का पौधा. Grape vines अंगूर के पौधे. ये if you have observed, ठीक है, money plant is very common in our houses. तो they need a support. ठीक है, अगर उनको ऊपर चढ़ना है तो they cannot grow on their own. उनकी stem they are so weak and tender कि वो they cannot stand. Like other plants like shrubs, herbs and trees, they are so weak, they need a support. तो इन प्लांट्स की कैटेगरी क्या होगी, जो जैसे मनी प्लांट है, गॉड प्लांट है, गॉड प्लांट इज योर लौकी का पौधा, ग्रेप वाइंस इज योर अंगूर के पौधे. ठीक है, दे आर मेनी अदर प्लांट्स जो दे के नॉट स्टैंड ऑन देयर ओन, दे नीड अ सपोर्ट. ठीक है, तो इनकी कैटेगरी हम कैसे डिवाइड करते हैं, दे आर कॉल्ड एज, उनकी दो कैटेगरीज होती है, क्रीपर्स and climbers. ठीक है, plants with weak stems that cannot stand upright. Upright मतलब straight. This is the upright position. ठीक है, plants with weak stem and that cannot stand upright but spread on the ground are called as creepers. ठीक है, they cannot stand like this. Usually we can कैसे देखते हैं plants को, जब हमने herbs, shrubs और trees को study किया था तो उनका stem जो था it was like this. ठीक है, although हर्ब्स का स्टेम जो था वो वीक था, इट वॉज नॉट वेरी स्ट्रॉन्ग एंड थिक, बट उसकी जो डायरेक्शन थी इट वॉज अपराइट. बट कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं, फॉर एग्जाम्पल वी हैव मनी प्लांट, बीन स्टॉक, गॉड प्लांट एंड ग्रेप वाइंस एंड दे आर मेनी मोर. ठीक है, वो उनकी स्टेम दैट इज इतनी वीक होती है कि दे के नॉट स्टैंड अपराइट, दे नीड अ सपोर्ट. सो दोज प्लांट्स विच हूज स्टेम्स आर वीक एंड दे नीड अ सपोर्ट टू स्टैंड अपराइट. ठीक है, दे आर कॉल्ड एज क्रीपर्स. ठीक है, यूजुअली दिस स्प्रेड लाइक दिस ऑन द ग्राउंड. वो इस तरह से जैसे हमारी ब्लैंकेट बिछती है उस तरह से दिस स्प्रेड ऑन द ग्राउंड. ठीक है, व्हाइल दो दैट टेक सपोर्ट एंड क्लाइंब अप आर कॉल्ड एज क्लाइंबर्स. क्रीपर्स मतलब होता है रेंगना, क्रीपर इज अ इंसेक्ट. ठीक है, उसका मतलब वो रेंगता ही है फ्लोर पे. तो ठीक है, वहीं से वर्ड आया क्रीप. ठीक है, सो जो ही क्रीपर्स की कैटेगरी में जितने भी प्लांट्स आते हैं दे डू नॉट स्टैंड अपराइट. ठीक है, दे स्प्रेड हॉरिजॉन्टली ऑन द ग्राउंड. ठीक है, एंड जो दूसरी कैटेगरी दैट इज ऑफ क्लाइंबर्स, क्लाइंबर्स ऑल्सो हैव वेरी वीक स्टेम्स. आपको यू नीड दे नीड अ सपोर्ट टू ग्रो. और हम उनको सपोर्ट कैसे देते हैं, इट कैन बी ऑफ एनी अदर स्टिक, इट कैन बी ऑफ द सपोर्ट कैन बी ऑफ योर वॉल. ठीक है, मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल यू हैव मस्ट हैव सीन इज द मनी प्लांट. ठीक है, मनी प्लांट मोस्ट ऑफ यू मस्ट बी हैविंग इन योर हाउस. हम उसको बॉटल में लगाते हैं, देन कभी कभी वो वॉल जो होती है उसका सपोर्ट लेके ऊपर ग्रो करता है. ठीक है, बट एक चीज जो इन क्रीपर्स और क्लाइंबर्स में कॉमन है दैट इज देयर वीक स्टेम. ठीक है, दे नीड अ सपोर्ट टू ग्रो. दीज आर डिफरेंट फ्रॉम हर्ब्स, शर्ब्स एंड ट्रीज. सो दीज क्रीपर्स and the climbers plants are different from herbs, shrubs and tree. Why? Because their stem, jitni bhi humne categories padhi thi herbs, shrubs aur stems mein, they in tino categories mein we have stem or stem. Although the stem was very tender in herbs and shrubs category and it was very thick in the trees category, but ek cheez jo common thi inme that was the presence of stem. But in creepers and climbers the stems are so weak that they cannot grow on their own, they need a support. So there are other two categories of plants other than herbs, shrubs and trees that is creepers and climbers. Okay, creepers and climbers mein bahut saare example, for example we have
मनी प्लांट इज देयर, ग्रेप्स जो अंगूर के पौधे हैं दैट आल्सो ग्रो लाइक दिस, अ फ्यू फ्लावरिंग पॉइंट प्लांट्स होते दैट दे आल्सो आर क्लासिफाइड एज क्रीपर्स एंड क्लाइंबर्स. ओके सो लेट अस सी द सम एग्जांपल्स. ठीक है, यू कैन सी द लीव्स ऑफ दिस प्लांट्स हैव आर होल्ड अगेंस्ट द स्टेम ऑफ द अनदर ट्री. जो ये ट्री आपको दिख रहा है बैकग्राउंड में, यू कैन सी एक ट्री दिख रहा है, वो ट्री जो है वो उसकी स्टेम ये जो जितने भी लीव्स आपको दिख रहे हैं दे आर व्हाट दे आर क्लाइंबर्स. ठीक, अपने आप देखें उनकी स्टेम जो होती इतनी वीक होती है, देखे ना स्टैंड ऑन देयर ओन, दे हैव यूज द स्टेम ऑफ द अदर प्लांट टू ग्रो. ठीक है, ये किसी और प्लांट के स्टेम पे ऐसे लगे हुए हैं सो दैट दे गेट अ सपोर्ट टू ग्रो. तो दीज आर आवर क्लाइंबर्स. ठीक है, दे आर मेनी अदर प्लांट्स ऑल्सो. Once I will provide the answer, today I will provide the answer, then you can do this.
this, ठीक है? Now moving on, ठीक है? Beta mute yourself. Now we are going to study the parts of plant, ठीक है? Like we have different parts in our body, we have our legs, our hands, ठीक है? हर एक part का एक different function होता है, isn't it? ठीक है, you use your hand to write, to hold things, you use your legs to walk, to run, to stroll. So these are every part which is there in our body has a different function to do. So similarly in plants, there are different parts which perform different function. The first and the foremost part is stem. ठीक है, तो today we will study about stem. Observe closely the stems of different plants around us. Note down different structures, parts borne by these stems. ठीक है, for this you have to observe the plants around us, उनके stems कैसे होते हैं, how उनमें leaves कैसी हैं, fruits कैसे, क्योंकि जो stems होता है, it is the very important part of the plant. You can say it as a pipeline of the plant. ठीक है, क्योंकि stems पे branches होती हैं, branches में flowers होते हैं, they have fruits, they have flowers on the stem part of the plant. So this is very important part of the plant. ठीक है, so we have an activity related to that. We would require a glass, water, red, blue, ink and soft stem. For this activity you will require a glass, a water, a red, blue, ink and a soft stem. ठीक है, इस activity को हम study करने के लिए we will require a glass, पानी चाहिए होगा, रेड या ब्लू कलर की इंक चाहिए होगी, एंड ऑल्सो यू विल रिक्वायर अ सॉफ्ट स्टेम. पोर वाटर टू वन थर्ड ऑफ द ग्लास. ठीक है, लेट दिस इज योर ग्लास में वन थर्ड, दिस इज वन थर्ड, मतलब आपको एक पोर्शन खाली रख के पानी भरना है. फिर आपको क्या करना है, उस पानी में आपको फ्यू ड्रॉप्स ऑफ इंक या फिर रेड या ब्लू कलर डाल देना. कट द बेस ऑफ द स्टेम लाइक दिस. ठीक है, ये जो ग्लास दिख रही है, फर्स्ट वी हैव टेकन अ ग्लास, पोर द वॉटर, मिक्स द कलर, देन एक स्टेम को, सपोज दिस इज द स्टेम, आपको उसको इस तरह से कट करना है, लेकिन क्लियरली सी इट, इस तरह से आपको स्टेम को कट करना है एंड डिप इट इन द ग्लास. इतना करने के बाद जस्ट लीव इट फॉर क्वाइट सम टाइम. ऑब्जर्व द सेटअप, आपको इसको ऑब्जर्व करना है. डज द कलर अपीयर इन द स्टेम, जिस कलर की आपने इंक रखी है पानी के अंदर. फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने ब्लू कलर की इंक रखी है या हमने रेड कलर की इंक रखी है, यू विल फाइंड दैट द कलर राइजेस इन दी स्टेम. जिस भी कलर की इंक है, वो कलर की इंक हम वो स्टेम में शो होने लगेगी. इफ दिस इज केप्ट फॉर लॉन्गर पीरियड, अगर जो ये हमारा सेटअप है ग्लास में स्टेम को डालने वाला, अगर हम इसे लॉन्गर पीरियड तक रखेंगे तो वो धीरे धीरे, यू विल सी दैट जो कलर आपको प्रेजेंटली स्टेम में दिख रहा है, वो आपको स्लोली स्लोली लीव्स में भी दिखाई देगा. ठीक है, यू विल, इफ यू विल कीप इट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, यू विल सी द कलर्स इन द लीव आल्सो. सो फ्रॉम दिस एक्टिविटी वी कैन कंक्लूड दैट इफ दिस इज केप्ट फॉर अ लॉन्गर पीरियड द कलर, पानी में रखेंगे तो पहले तो इनिशियली आपको जो कलर है
शो ऑन दी स्टेम पर धीरे धीरे इट विल रीच दी लीव्स. जब धीरे धीरे ये कलर लीव्स पे पहुंचने लगेगा यू विल सी दैट जो ये वेन्स है उनका कलर भी चेंज हो जाएगा. ठीक है, तो हाउ डू यू थिंक द कलर हैज रीच्ड, क्योंकि हमने तो प्लांट को डिप करके सिर्फ इसके स्टेम से रखा था, तो ये जो कलर है ये लीव्स पे कैसे पहुंच गया. फ्रॉम दिस एक्टिविटी वी सी दैट द स्टेम हेल्प्स इन द अपवर्ड मूवमेंट ऑफ द वाटर. इस एक्टिविटी से वी कैन कंक्लूड दैट जो स्टेम होता है वो पानी को ऊपर पहुंचाने का काम करता है. इट हेल्प्स इन द अपवर्ड मूवमेंट ऑफ द वाटर का मतलब जो पानी है, पानी हम कहाँ पे डालते हैं, क्या हम लोग लीव्स पे पानी डालते हैं? नो, वी प्लांट वी वाटर द प्लांट फ्रॉम इट्स रूट. तो रूट से पानी कहाँ जाता है, स्टेम में. स्टेम से फिर वो अदर पार्ट्स ऑफ द प्लांट में जाता है. तो ये इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द स्टेम दैट इट हेल्प्स इन द अपवर्ड मूवमेंट ऑफ द वाटर. जो रूट से लीव्स पे पानी पहुंचेगा, क्योंकि वी ऑल नो द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, जो प्लांट के खाना बनाने का प्रोसेस है वो कहाँ पे होता है, लीव्स पे होता है. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जैसे हमारे घर में पानी कैसे आता है, इट कम्स टू दी पाइपलाइन. ठीक है, सबके घर में पानी का सेटअप कैसे होता है, वी हैव डिफरेंट पाइपलाइंस. दूर कहीं पे एक बड़ी सी टंकी होती है, उसको ऑन किया जाता है, तो पाइपलाइंस के थ्रू आपके घर में पानी आता है. तो ये जो स्टेम होता है ये पाइपलाइन का ही काम करता है, क्योंकि जो रूट है वो हमारा एक वाटर टैंक हो गया, वहाँ पे हमने वाटर डाला, मैन्योर्स डाला, मिनरल जो भी प्रोवाइड करना है प्लांट को हमने वहाँ डाला. तो लेकिन जो रूट से लीव्स तक पहुँचाने का काम काम करेगा, रूट से लीव तक पहुँचाने का काम करेगा स्टेम. तो स्टेम एक्ट्स एज अ पाइपलाइन. ठीक है, जस्ट वी हैव इन आवर हाउस, जब हमारे घर में पानी कैसे आता है, हमारे घर में सबके लिए अलग अलग बड़ी बड़ी टंकियाँ तो होती हैं, वी हैव पाइपलाइंस फॉर दैट. तो पानी ऑन होती है, पाइपलाइंस के थ्रू वी रिसीव द वाटर. उसी तरह से कि स्टेम जो होता है वो पाइपलाइन का काम करता है. इट हेल्प्स इन द अपवर्ड मूवमेंट ऑफ द वाटर. द वाटर एंड मिनरल्स गो टू लीव्स एंड अदर पार्ट्स अटैच टू द स्टेम. जो भी वाटर्स और मिनरल्स होते हैं वो लीव्स में कैसे पहुँचते हैं, उस स्टेम से जो भी पार्ट्स अटैच होते हैं उसके थ्रू पहुँचते. ठीक है, जैसे ये प्लांट है, इसकी ये इस तरह से ब्रांचेस है, ब्रांचेस पे लीव लगे हैं. तो मैंने जैसे सपोज यहाँ पे पानी भेजा, तो वो धीरे धीरे यहाँ पे पहुँचा, लीव्स में पहुँचा. तो ये स्टेम जो है इट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्लांट. इट हेल्प्स इन द अपवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर. ओके, लाइक इन दिस फिगर यू कैन सी वाटर मूव्स अप द स्टेम एंड रीचेस लीव. जो ये लीव पानी है वो ऊपर पहुंच के लीव्स पे पहुंच गया. इन लार्ज व्यू ऑफ ओपन एंड ऑफ द स्टेम. जब हम माइक्रोस्कोप से, माइक्रोस्कोप एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है विच हेल्प अस टू सी क्लियरली द माइन्यूट ऑब्जेक्ट. जब हम इसके स्टेम को ऐसे कट करके ऑब्जर्व करेंगे तो हमें ये रेड इंक दिखाई देगी. रेड इंक का मतलब, दिखने का मतलब है कि जो स्टेम है इट हैज अब्सॉर्ब द रेड कलर वाटर. ठीक है, जो हमने क्योंकि पानी में हमने रेड कलर के स्टेम को डाला था, तो ये यहाँ पे रेड कलर का शो होने का मतलब है द स्टेम है, स्टेम हैज अब्सॉर्ब दैट वाटर. ठीक है, रेड कलर जो कलर्ड वाटर है उसको अब्सॉर्ब कर लिया. ठीक है, तो दिस वाज द फंक्शन ऑफ द स्टेम. ओके, टुमारो वी विल स्टडी फर्दर इन दिस चैप्टर. थैंक यू क्लास.